अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। जैसे कि आपको मालूम है कि हमने जो इंग्लिश लैंग्वेज की साउंड सिस्टम है इसके बारे में एक सीरीज़ स्टार्ट की थी और उसमें हमने मुख्तलिफ वीडियोस बनाए हैं इंग्लिश साउंड्स के बारे में। हमने दो ग्रुप्स में इन साउंड्स को डिवाइड किया था, लाइक इन वॉवल साउंड्स, इन कॉन्सोनेंट साउंड्स। देन वी मेड सर्टेन वीडियोस ऑन द डिफरेंस ऑफ दोस वॉवल साउंड्स एंड कॉन्सोनेंट साउंड्स। फिर हमने वन बाय वन वॉवल साउंड्स को डिस्कस किया। 8 वॉवल साउंड अभी तक हमने कर दी है, वीडियोस फॉर्म में मौजूद है। आज का वीडियो जो है, today's video is about the remaining 4 vowel sounds out of the total 12 pure vowel sounds in English language. So आज के वीडियो में हम जो 4 vowels रहते थे ना, इसके ऊपर हमने आज का वीडियो बनाया है। 8 vowels हो चुके थे। So now let's start from the 9th vowel sounds of the English language. आपको देख रहा है ये स्क्रीन पर, ये जो है ये 9 नंबर वॉल है और इसका जो साउंड वैल्यू है इट्स ऊ एंड ये जो है ये लॉन्ग वॉल है। मैंने आपको बताया था शुरू वीडियोस में कि लॉन्ग वॉल आपको कैसे मालूम होगा सिंबल से। तो इसके आगे जो आप देखिए ये कॉलन टाइप है, 2 डॉट्स है एक दूसरे के ऊपर। ये जब भी किसी साउंड के आगे हो, सो इट मीन्स दैट साउंड इज लॉन्ग वॉल साउंड and we will pronounce this sound with a little length. So this is oo sound. इसमें जो है आप देखिए हमारे लिप्स जो है ये राउंड होते हैं, ऊ देखिए ऊ, और इसका जो बैक पार्ट ऑफ द टंग है ये हाई पोजीशन में होता है ऊ। अगर आप ऑब्जर्व करें तो ये जो टंग है इसका जो बैक पार्ट है इट्स इन हायर पोजीशन. So this is the sound value and the different features which are involved when we pronounce this vowel sound. ऊ एग्जाम्पल वर्ड्स इसके जो है ये मुख्तलिफ बहुत ज़्यादा अल्फाज हैं इंग्लिश लैंग्वेज में जिसमें ये ऊ साउंड पाए जाते हैं। मिसाल के तौर पर हम कहते हैं रूम। सो इन रूम वी हैव दिस ऊ साउंड. नेक्स्ट वर्ड इज सूप. सो दिस इज सूप. अक्सर हम गलत बोलते हैं, इसको हम सोप बोलते हैं, बट इट्स नॉट सोप, इट्स सूप. ओके, द नेक्स्ट वर्ड इज noon. Okay, and noon, again you must round your lips while you pronounce this word. So it's noon. And the next word is that's pool. Pool and rule. So these are different words in which this oo sound was found. Next vowel sound is number 10 and it's cut sound. This sound is called cut sound and its sound value is ah. Okay, how do you pronounce this sound? Ah. This is called cut sound and it's again a short vowel sound. There is no a kind of a colon after this vowel sound. That's why it's a short vowel. इसमें जो है आपने अपने लिप्स को स्प्रेड करने, ठीक है। इससे जो पहला वॉवल साउंड था नंबर 9, उसमें आपने राउंड कर दिए लाइक ऊ, बट दिस टाइम इट्स अ लिटिल स्प्रेड, नो राउंड ऑफ लिप्स. ओके, ये वॉवल साउंड जो है ये मुख्तलिफ किस्म के वर्ड्स में पाए जाते हैं. मिसाल के तौर पर हम कहते हैं कट. इसको कट साउंड भी इसलिए कहा जाता था कि ये जो वर्ड कट है इसमें पाया जाता है. कट, कट. ओके, कट. Next word is but. So in but we again have this cut sound. Another word is come. Next, love. हम इसको गलत बोलते हैं, love बोलते हैं कोई एक तरह कोई दूसरी तरह. So its correct pronunciation is love. And the final word example of this vowel sound is flood. ये देखिए डबल ओ है यहाँ ओ, लेकिन यहाँ ये कट साउंड से अदा किया जाता है. मिसाल के तौर फ्लड, लेकिन ऊपर जो आपने जो प्रीवियस वॉवल साउंड को देखे उसमें भी डबल ओ थे. मिसाल के तौर पर हम मिसाल दें रूम के, ठीक है, तो रूम आपने ऊ साउंड से अदा किया, लेकिन यहाँ आपने फ्लड को फ्लूड नहीं बोलना है, फ्लूड नहीं, इट्स फ्लड. सो इन फ्लड वी हैव कट साउंड. दिस इज कॉल्ड द इरेगुलरिटीज ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज, और यू कैन से दैन अनफोनेटिक कैरेक्टर ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज, कि आप स्पेलिंग की वजह से प्रोनाउंसिएशन नहीं कर सकते और प्रोनाउंसिएशन की वजह से आप इंग्लिश वर्ड्स की स्पेलिंग नहीं कर सकते. इट्स वेरी इरेगुलर लैंग्वेज. सो दीज आर द एग्जांपल्स ऑफ कट साउंड.
The 11th vowel sound is, you can see on the screen, it is called bird sound, or you can also call it is a hesitation sound. इसका जो sound value है, it's again found in the word bird, that's why it's called bird sound. और ये जो है ये long vowel है, ठीक है, आपने इसको खींच के पढ़ना है, अदा करना है, और इसमें जो लिप्स होते हैं ये भी स्प्रेड होते हैं, आप देखिए ओ इस तरह आपने नहीं बोलना है, ठीक है, राउंड नहीं करने, आपने स्प्रेड को लिप्स को आपने स्प्रेड करने हैं और इसको आपने लेंथ देना है, साउंड. एंड एक बात याद रखिए कि ये बर्ड साउंड जो है ये अक्सर उन वर्ड्स में पाए जाते हैं जहां आर मौजूद हो, लेटर आर, ठीक है, कभी आर के आगे ई होता है, कभी यू होता है, ठीक है, कभी आई होता है, और फिर जो उनकी कम्बिनेशन की वजह से ये बर्ड साउंड जो है ये बनता है. मिसाल के तौर पर आप पर्ल में आप देखें वॉल साउंड है और फिर आर है, या वॉल लेटर है ए और फिर इसके आगे जो है आर जो लेटर है आ, ठीक है. तो अक्सर जो बर्ड साउंड के जो स्पेलिंग होते हैं इसमें अक्सर आर जो है ये पाए जाते हैं, ठीक है. आप देखिए पर्ल, पर्ल में आप देखिए आर है, लेकिन आपने इस आर को प्रोनाउंस नहीं करना है हमेशा, ठीक है, जो ब्रिटिश इंग्लिश है. बर्ड में आप देखिए आर के आगे आई है, ठीक है, तो आपने इसको बर्ड अदा करना है. द नेक्स्ट वर्ड इज गर्ल, गर्ल नहीं बोलना है आपने, गर्ल में भी आप कॉम्बिनेशन देखें आई आ है, ठीक है. नेक्स्ट वर्ड इज नर्स के आगे आप देखें, इसमें आप देखें ये अगेन आर है और इसके आगे आपने यू वॉल साउंड है. लेकिन एक वर्ड है इंग्लिश में, जैसे कि ये लास्ट एग्जांपल में है, आप देखें COLONEL, इसको आपने कर्नल बोलना है. क्या बोलना है? कर्नल. इसमें आर नहीं है, लेकिन फिर भी इसमें जो वॉल साउंड है दैट्स बर्ड साउंड, साउंड. सो द करेक्ट प्रोनाउंसिएशन ऑफ दिस इज कर्नल. हाउ डू यू प्रोनाउंस दिस? Kernel. Okay, so these were the examples of all words, you know, in which this bird sound is found. The final sound, or the 12th pure vowel sound of English language, is a very most commonly used vowel sound in English language. It is said that 25 different letters combination can make this schwa sound. This sound is called schwa sound, ठीक है. इसको आप नेचुरल साउंड भी कह सकते हैं एंड न्यूट्रल साउंड भी कह सकते हैं. ये जो है ये शॉर्ट वॉल है, इसमें जो हम लिप्स जो है ये न्यूट्रल रखते हैं, और ये जो अक्सर जितने भी अनस्ट्रेस्ड सिलेबल्स होते हैं, ठीक है, इसमें ये श्वा साउंड पाया जाता है. इसका साउंड वैल्यू जो है ये है आ, ये आ. अगर आप इसको फोर्स से अदा करते हैं तो फिर इससे जो 10th वॉल साउंड था कट ओ बनता है. मिसाल के तौर पर अगर श्वा को आप कहते हैं आ तो फिर ये कट साउंड बन गया. अगर आप इसे विदाउट फोर्स अदा करते हैं तो फिर इसे आ बोलेंगे, आ, ठीक है, आ. सो आ इज श्वा साउंड एंड आ is cut sound. This is the difference. When you force schwa sound, it becomes cut sound, and when you remove that force from cut sound, it becomes schwa sound. इसकी जो डिफरेंट वॉल वर्ड्स है और इसमें ये जो श्वा साउंड पाए जाते हैं ये है. मिसाल के तौर पर हम कहते हैं पुलिस, ठीक है, पा, जो प में जो वॉल साउंड है ये है श्वा साउंड, आ साउंड है, पुलिस, पुलिस, ठीक है. द नेक्स्ट वर्ड इज डॉक्टर. डॉक्टर की जो एंड में है ठा के बाद ये श्वा साउंड है, डॉक्टर. खला, खला, ठीक है, और इस तरह पायलट, पायलट, लट, अट, इसमें जो है ये श्वा साउंड है. एंड अबाउट, अबाउट में जो आ में है आ, अबाउट फर्स्ट, इसमें जो है श्वा साउंड पाए जाते हैं. उम्मीद रखता हूँ ये आपने गौर से सुनी होगी इस वीडियो को और आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा. इफ़ यू लाइक these videos, you can favor us by sharing our videos, our channel link to your friends and nears and dears. And I hope that you will respond and you will give us your feedback about this series of different videos, lectures on English language sounds. Thank you for watching. Stay blessed. Take care.